कालू सियार आज नदी पर बहुत ताव खा रहा था। गुस्से से उसके नथने फड़क रहे थे, पर नदी तो नदी थी, वो तो वैसे ही मुस्कुराती बह रही थी। कालू नदी को बार बार कोसे जा रहा था और साथ में उसे देख लेने की धमकी भी दिए जा रहा था। बात ये थी कि कुछ दिनों से कालू को नदी में केकड़े खाने को नहीं मिल रहे थे। उसे नदी पर शक था कि उसने केकड़ों को पानी के भीतर छिपा लिया है। यही वजह थी जिससे कालू नदी पर गुस्सा कर रहा था। कालू ने नदी से बदला लेने की सोच रखी थी। उसने काला रंग नदी को काला करने के लिए छोड़ दिया था। काला रंग नदी में विलीन हो गया। नदी वैसी ही चमचमाती बहती रही। कालू ने लाल रंग फिर पीला रंग भी डाला। तमाम अच्छाइयों में जैसे एक आध बुराई कोई मायने नहीं रखती, उसी तरह ये रंग भी नदी पर अपना कोई दुष्प्रभाव नहीं जमा पाए। सब रंग नदी के गर्भ में समा गए और नदी बहती रही, दूधिया और आसमानी रंग की मिली जुली एक तस्वीर सी। चांदी जैसा रंग और सितारों जैसी झिलमिलाहट। कालू ने गुस्से में अपने सिर के बाल नोच लिए। उसे ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो नदी से बदला ले तो कैसे ले। तभी एक बूढ़े मगर ने नदी के बाहर सिर निकालकर कालू से कहा, मित्र कालू, क्यों हलकान हुए जा रहे हो? दयालु और हितैषी नदी ने आखिर तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? इसने केकड़े छिपा लिए हैं। कालू गुर्राया। तुमने सारे केकड़े खा लिए तो नदी क्या करे? बचे कुचे केकड़े तो अब तुम्हारी परछाई से भी डरते हैं। भैया, वो तो तुम्हें देखते ही दिलों में घुस जाते हैं। आप जंगल में जाकर बेर भाजी क्यों नहीं खाते हो? बेचारे केकड़ों के पीछे हाथ धोकर क्यों पड़े हो? अच्छा, तुम आए बड़े केकड़ों के वकील। अपना काम देखो और मुझे अपने हाल पर छोड़ दो। नदी का तो तुम कुछ बिगाड़ नहीं सके, उल्टा अपना मुंह कितना गंदा कर लिया है। कालू ने गुस्से में बचा कुचा रंग भी नदी में डाल दिया। उसकी इस हरकत पर मगर हंसने लगा। आह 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 आह। उसने कालू से कहा, अब जाकर अपना मुंह नदी में धो डालो। जंगल में जाओगे तो सारे जानवर तुम्हें देखकर हंसेंगे। कालू को नदी से क्षमा मांगनी पड़ी और मुंह धोने के लिए नदी के तट पर आना ही पड़ा। उधर मगर कह रहा था, बिरादर, नदी सब प्राणियों पर समान रूप से प्यार लुटाती है। उसका जल हमेशा उपकार के लिए ही है। वो पेड़ पौधों, पशु पक्षियों, नर तनधारियों को अपना पानी पिलाकर माँ के समान पालती है, और तुम उसे गंदा करने का प्रयत्न कर रहे थे। छी छी, अपने स्वार्थ के लिए तुम कितना गिर गए थे कालू। कालू भाव से मुस्कुराया, फिर बोला, ब्रदर, बात तो तुमने पते की कही है। भला बताओ, कहाँ निस्वार्थ साधु स्वभाव की नदी और कहाँ स्वार्थी मैं? मुझे केवल अपने पेट की पड़ी थी और उसे तो सभी की चिंता है। मैं उस पर क्रोध कर रहा था। छी छी, उल्टा उसके पानी को ही दूषित कर दिया था। हमारे जानवर भाई ही उसका पानी पीकर बीमार पड़ते, और मैं ये कर रहा था ना गधेपन जैसी हरकत, और मैं अपने भाइयों का ही गला काट रहा था। हाँ कालू, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। नदी सभी की माँ है, उसे सारी संतानें प्रिय हैं। उसे गंदा करने का ख्याल सचमुच में तुम्हें स्वयं अपनी ही नज़रों में कहाँ तक गिरा गया है ना? अब कालू को अपनी गलती पर बहुत अफसोस हुआ और अपना मुंह लटकाकर वो वहां से चला गया।